दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी के टायर में मोटा कट लग गया है या बड़ा पंचर हो गया है, कामयाब नहीं हो रहा है पंचर लगाने में, तो आप अंदर से इस पंचर को लगा सकते हैं। ट्यूबलेस टायर में कामयाब पंचर है। इसको कैसे लगाते हैं ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसको नापने के बाद हम इसकी छिलाई कर लेंगे। छिलने के बाद इसको हम पंचर लगाएंगे। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से इसकी छिलाई हो गई है और बाहर से देखें आप कितना बड़ा कट लगा हुआ है। तो इसके बाद इसमें पेस्टिंग करके इसको हमने पंचर चिपका देना है और फिर आपको उंगली से ये पूरा बराबर मिला लेना है। उसके बाद आप ये बड़े पंचर का बाहर का कवर निकालेंगे और आपने ये पेस्ट थोड़ा सूखने देना है। उसके बाद ये चिपका देना है। तो दोस्तों, चिपकाने के बाद हो सके तो आप इसमें ट्यूब डाल दीजिए आधा एक घंटे के लिए। ये बिल्कुल जाम हो जाएगा और ये सारी प्रॉब्लम आपकी ख़त्म। तो अगर आपको वीडियो ज़्यादा देखनी है तो हमारे चैनल रानीखेत होम गैराज पे आप इसको